ज़िंदगी उस कच्ची पेंसिल की तरह है जो हर रोज़ छोटी होती है। अगर किसी का एक आंसू तुम्हारी वजह से गिरा तो क़यामत के दिन तुम उसके कर्ज़दार होगे। औरत तुम्हारे निकाह में हो या ना हो, उसको गैरों के अंदर डिस्कस नहीं करते। जिस तरह खुशबू से फूलों की पहचान होती है, इसी तरह इखलाक से इंसानों की पहचान होती है।